दोस्तों, यदि आपके मोबाइल फ़ोन में साउंड का प्रॉब्लम चल रहा है, जैसे कि आप कोई गाना सुन रहे हैं, गाना ऑडियो भी हो सकता है, वीडियो भी हो सकता है। यदि उस गाने की आवाज़ आपको सुनाई नहीं दे रही है और अगर आप किसी से फ़ोन पे बात कर रहे हैं और सामने वाले व्यक्ति की आवाज़ आपको सुनाई नहीं दे रही है, तो आप इस साउंड के प्रॉब्लम को किस प्रकार से सोल्व कर सकते हैं, आज की वीडियो में मैं आपको बहुत ही आसान सा तरीका बताऊंगा। तो आप प्लीज़ से इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा और अगर हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को भी लाइक कीजिए। दोस्तों, मोबाइल के साउंड का प्रॉब्लम सोल्व करने के लिए आपको सेटिंग में जाना पड़ेगा। सेटिंग में हम चले जाएंगे। जैसे आप सेटिंग ओपन करेंगे, आप सभी के सामने कुछ इस प्रकार से पेज ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा जिसका नाम है साउंड एंड वाइब्रेशन। इस ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। कुछ इस प्रकार से पेज ओपन हो जाएगा। सबसे ऊपर आपको 3 ऑप्शन मिल जाएंगे। सबसे फर्स्ट में साउंड, दूसरे नंबर पे वाइब्रेशन, तीसरे नंबर पे म्यूट। आपको साउंड वाले ऑप्शन पे स्विच कर देना है। कुछ ब्लू कलर पे टिक दिखाई देगा आपको। इतना करने के बाद आपको थोड़ा नीचे देखेंगे तो एक ऑप्शन मिलेगा जिसका नाम है वॉल्यूम। आपको वॉल्यूम वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार से पेज ओपन हो जाएगा। सबसे ऊपर रिंगटोन है, सेकंड नंबर पे मीडिया है। आपका मीडिया 100% फुल होना चाहिए। कुछ इस प्रकार से अभी हो सकता है कि आपका मीडिया डाउन हो, आपको अपने मीडिया को फुल कर लेना है कुछ इस प्रकार से। इसके बाद इतनी सेटिंग करने के बाद आपको बैक कर देना है। बैक करने के बाद दोबारा आपको अपने सेटिंग को ओपन कर लेना है। सेटिंग ओपन करने के बाद आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे जाना है। आपको एक ऑप्शन मिलेगा जिसका नाम है जनरल मैनेजमेंट। आप सभी के सामने दिखाई दे रहा है जनरल मैनेजमेंट। इस ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा नीचे जाना है। आपको एक ऑप्शन मिलेगा जिसका नाम है रिसीट। रिसीट वाले ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना है। उसके बाद सबसे ऊपर आपको मिल जाएगा रिसीट ऑल सेटिंग। रिसीट ऑल सेटिंग के ऊपर आपको क्लिक करना है। आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपके मोबाइल फ़ोन का कोई भी डाटा डिलीट नहीं होगा। सिर्फ आपके मोबाइल फ़ोन में जो प्रॉब्लम चल रही है, रिसीट करने से आपके मोबाइल फ़ोन की प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी। दोस्तों, आपको रिसीट सेटिंग के ऊपर क्लिक करना है। आप अपने मोबाइल फ़ोन में जो भी पिन लॉक लगाए हैं आप ओपन कर लीजिए। जैसे आप ओपन कर लेंगे, यहाँ पे रिसीट वाला ऑप्शन आप सभी के सामने ओपन हो जाएगा। आपको रिसीट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे, आपका मोबाइल ऑटोमेटिक ऑफ हो जाएगा, उसके बाद ऑन हो जाएगा। आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपका मोबाइल ऑटोमेटिक ऑफ होगा, ऑन हो जाएगा और आपके मोबाइल फ़ोन का कुछ भी डाटा डिलीट नहीं होएगा। दोस्तों, जैसे आप ये सारी सेटिंग अपने मोबाइल फ़ोन में कर लेंगे, आपके मोबाइल फ़ोन में जो भी साउंड का प्रॉब्लम चल रहा है वो बहुत ही आसानी से सोल्व हो जाएगा। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि आज की वीडियो में आपको कुछ नई जानकारी मिली है और काम की जानकारी मिली है। तो आप प्लीज़ से इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो दोस्तों के साथ भी शेयर करें। आज की वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।